السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. حاضرین، سب سے پہل رب العالمین کی تعریف، جو ہم تمام کا خالق مالک رازق ہے، جس اللہ رب العالمین کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے. ہم اس اللہ رب العالمین کی کما حق و تعریف بیان نہیں کر سکتے ہیں. بعد درود و سلام ہوں اللہ کے تمام چنندہ بندوں پر، خصوصاً محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. رب العالمین نے انسان کی تخلیق کی اور انسانیت کے اندر آرزو تمنا کی قوت رکھی، چنانچہ انسان چند چیزوں کا خوگر اور خواہش مند ہوتا ہے. انہی میں مال و دولت کا حاصل کرنا، دنیا حاصل کرنا، دنیا کمانا انسان کی بہت بڑی خواہش ہوتی ہے، اور ہر انسان کسی نہ کسی طریقے سے کوشش کرتا ہے کہ وہ دنیا کمائے، اور ہر کوئی اپنے تئی محنت کرتا ہے. لیکن آپ ایسا نہیں دیکھیں گے کہ سارے آدمی خوش رہتے ہیں، سارے آدمی غمی میں رہتے ہوں، سارے آدمی پریشان ہوں، ایسا نہیں ہے. بلکہ متنوع رنگ و شکل کے لوگ اس دنیا کے اندر بستے ہیں. کسی کے ساتھ خوشی لگی رہتی ہے، کسی کے ساتھ غمی لگی رہتی ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پھر بھی دنیا چل رہی ہے اور چلتی رہے گی، لیکن اس دنیا کو ہمیشگی نہیں ہے، اس دنیا کو ہمیشگی نہیں ہے. سب کو اس دنیا سے جانا ہے. صرف رب العالمین کی ذات ایک ایسی ذات ہے جو باقی رہنے والی ذات ہے. رب العالمین نے انسانوں کو ایک مقصد کے تحت پیدا کیا ہے. رب العالمین نے لوگوں کو یہاں ٹھہرنے کے لیے نہیں، بلکہ ایک مقصد کے لیے پیدا فرمایا. رب العالمین سورہ زاریات کے اندر فرماتا ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون،
کہ میں نے جن اور انس کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے. انسان اور جن کی تخلیق کا مقصد یہ ہے کہ وہ میری عبادت کریں, مجھے راضی کریں اور جس طریقے کو میں لے کر دنیا کے اندر جینے کو کہوں اس کے مطابق جئیں. صرف ایک ذات کو بقا ہے اور وہ رب العالمین کی ذات کو بقا ہے. کل من علیہ فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, ساری کی ساری چیزیں فنا ہو جائیں گی, صرف رب العالمین کی ذات ایک ایسی ذات ہے جو باقی رہنے والی ذات ہے. یہ دنیا کی رنگینیاں رانائیاں رب العالمین نے محض حصول عبرت کے لیے پیدا فرمایا ہے, تاکہ لوگ اس سے عبرت لیں. ایک دن کوئی چیز اچھا دکھتا ہے, دوسرے دن اس کے اندر مرجھایا پن آ جاتا ہے. ایک دن کوئی آدمی کوئی خوش رہتا ہے, اگلے دن وہ غمگین رہتا ہے. رب العالمین نے فرمایا اس لیے تاکہ لوگ عبرت حاصل کریں. دنیا کی ایک ایک چیز چیخ چیخ کر دعوتی وحدانیت دیتی ہے کہ لوگوں تمہیں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے اور اپنے کیے کا حساب دینا ہے. جو کچھ کیے رہو گے پائے پائے کا حساب دیا جائے گا. اور رب العالمین نے فرمایا سب سے کامیاب انسان وہی ہے جو کل قیامت والے دن کے امتحان میں پاس ہو جائے. رب العالمین نے فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. اس ساری نفس کو مرنا ہے, کل نفس ذائقۃ الموت, سب کو موت کا مزہ چکھنا ہے. وانما توفون اجورکم یوم القیامہ, کل قیامت کے دن مکمل بدلہ دیے جاؤ گے. دنیا کے اندر جو کچھ کیے رہو گے سب کا حساب و کتاب ہوگا اور سب کا بدلہ دیا جائے گا. پھر رب العالمین نے فرمایا آگے فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. کل قیامت کے دن جو آدمی آگ سے ہٹا لیا جائے, کل قیامت کے دن جو آدمی جہنم سے دور کر دیا جائے, آگ سے بچا لیا جائے, رب العالمین نے فرمایا دراصل وہی آدمی کامیاب ہے جو جہنم سے بچا کر جنت کے اندر داخل کروا دیا جائے. ایک دوسرے مقام پر رب العالمین نے فرمایا فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرٍ يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرٍّ يَرَهُ. پائے پائے کا, یہاں تک کہ ذرے برابر کا بھی حساب و کتاب لیا جائے گا. اور جس نے جو نیکی کیا ہوگا مکمل بدلہ دیا جائے گا, اور جو برائی کیا ہوگا اس کا بھی مکمل بدلہ دیا جائے گا. رب العالمین نے ذرہ کا ورڈ استعمال کیا ہے. ذرہ کہتے ہیں روشن دان کے ذریعے سے کمرے کے اندر سورج کی شعائیں داخل ہو رہی ہوں اور اس کے اندر کچھ گرد و غبار اڑ رہے ہوں, اس کو رب العالمین نے ذرہ کہا ہے. اتنے چھوٹے چیزوں کا بھی حساب لیا جائے گا اور سب کا مکمل بدلہ دیا جائے گا. اس لیے حقیقی کامیابی وہی کامیابی ہے جو کل قیامت کے دن امتحان میں پاس ہو جائے. اس لیے ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم معروفات کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں, نیک کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. آل و اولاد, مال و دولت, آرائش و آسائش کے پیچھے نہ پڑ کر صرف رب العالمین کو راضی کرنے کی کوشش کریں. کیونکہ یہ مال و دولت, یہ اولاد, یہ دنیا کی چیزیں رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. اے ایمان والو, کلمہ پڑھنے والے لوگ, کلمہ پڑھ کر مسلمان ہونے والے, اب ہلاک مت ہو جانا. لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم, تمہیں تمہاری اولاد اور تمہارے مال تمہیں ہلاک نہ کر دے. کلمہ پڑھنے کے بعد ایک آدمی جب رب العالمین کو مان لیتا ہے کہ ایک اکیلا عبادت کے لائق ہے, تو رب العالمین نے اس کے تعلق سے فرمایا کہ ایسا آدمی جنت میں داخل ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان من قال لا الہ الا اللہ حرمہ اللہ علی النار. جو آدمی لا الہ الا اللہ کہہ لیتا ہے یقین کے ساتھ, ایسا نہیں ہے کہ زبان سے ادا کر دیں, یقین کے ساتھ اور لا الہ الا اللہ کے تمام قوانین پر عمل کرے, حرمہ اللہ علی النار, رب العالمین نے ایسے آدمی کے اوپر جہنم کو حرام قرار دیا ہے. مال و دولت کے تعلق سے رب العالمین نے ہمیں آگاہ کیا ہے لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ, رب العالمین کے ذکر سے تمہیں تمہاری مال اور اولاد غافل نہ کر دے. اور جو آدمی مال کے پیچھے, اولاد کے پیچھے لگ کر اپنے آپ کو رب العالمین سے دور کر لیتا ہے, جو آدمی اولاد اور مال کے پیچھے لگ کر رب العالمین سے غافل ہو جاتا ہے, رب العالمین کو بھول جاتا ہے,
ऐसे आदमी के ताल्लुक से रब्बुल आलमीन ने फरमाया फौलाइका हुमुल खासिरून, वो सबसे बड़ा खसारा पाने वाले लोग ऐसे आदमी होते हैं जो बाल बच्चे और दुनिया के पीछे पड़कर रब्बुल आलमीन को भूल जाए। रब्बुल आलमीन ने एक दूसरी मकाम पर फरमाया इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, मालो दौलत बाल बच्चे फितना है। फितना इस एतबार से नहीं है कि आपके साथ आजमाई आप घाटे में पड़ जाएंगे, फितना इस एतबार से है कि आप बच्चे के पीछे पड़कर बच्चे के दुनियावी एतबार से हर जायज उमूर गैर जायज उमूर किसी की कोई परवाह ना करते हुए बच्चे की सारी फरमाइश को पूरा करके रब्बुल आलमीन को नाराज कर लेता है बच्चों के लिए, ऐसा आदमी दरअसल कामयाब नहीं नाकामयाब इंसान है। और इसलिए रब्बुल आलमीन ने औलाद को फितना कहा है और माल को भी फितना रब्बुल आलमीन ने इस एतबार से कहा है कि रब्बुल आलमीन को भूल कर एक बंदा हलाल और हराम की तमीज भूल जाता है और माल जैसे चाहे जिधर से आए कमाने की कोशिश करता है। रब्बुल आलमीन ने फरमाया ऐसे आदमी के लिए माल फितना है, वल्लाहु इंदहु अजरुन अजीम, लेकिन अगर माल का सही इस्तेमाल करे, माल सही तरीके से कमाए, बच्चों की सही तरीके से परवरिश प्रदान करे, ऐसे आदमी के लिए रब्बुल आलमीन के यहाँ बहुत बड़ा अजर है। अल मालु वल बनून ज़ीनतुल हयातुद दुनिया, रब्बुल आलमीन ने मालो दौलत को बाल बच्चे को दुनिया की जीनत करार दिया है। वल बाकियातुस सालिहात, बाकी चीजें जो अच्छी चीज है अमाल के एतबार से बाकी रहने वाले के ताल्लुक से फरमाया रब्बुल आलमीन ने वो तुम्हें तुम्हारा खैर अमल होगा, तुम जो अमल किए हुए रहोगे वही बाकी रहने वाले हैं, ये मालो दौलत किसी तरीके से काम आने वाले नहीं है। कहने का मतलब ये है कि इस दुनिया की कोई वक्त नहीं है, इस दुनिया के पीछे नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि इस दुनिया के ताल्लुक से इस दुनिया में रहने वाले आदमी के ताल्लुक से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और मोहम्मद रब्बुल आलमीन ने कहीं मुसलमानों के लिए इस दुनिया को अच्छा नहीं कहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान इन्नल्लाह ला यंदुरु इला सुवरिकुम व अमवालिकुम बल यंदुरु इला कुलूबिकुम, लोगो तुम मान दौलत के पीछे ना पड़ जाओ, अल्लाह के नबी का फरमान तुम दुनिया के पीछे दुनिया को हासिल करने के पीछे ना पड़ जाओ। इन्नल्लाह ला यंदुरु इला सुवरिकुम व अमवालिकुम, रब्बुल आलमीन तुम्हारी शक्ल शबाहत तुम्हारी सूरतों की तरफ कल कयामत के दिन देख कर फैसला नहीं फरमाएगा, तुम्हारे माल की तरफ रब्बुल आलमीन नहीं देखता है और कल कयामत के दिन भी तुम्हारी दुनियावी जायदाद को देख कर बख्शा नहीं जाएगा कोई आदमी। रब्बुल आलमीन ने फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बल यंजुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम, रब्बुल आलमीन तुम्हारे दिलों की तरफ देखता है, दिल कैसा है, मुझको राजी करने के लिए सारे काम करता है या लोगों को राजी करने के लिए काम करता है। वो अमालिकुम, रब्बुल आलमीन अमलों को देखता है कि किस तरीके से आदमी जी रहा है, आया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजारता है या मनचाहे मनचाहा जिंदगी गुजारता है। वो अमालिकुम, रब्बुल आलमीन अमलों की तरफ देखता है। दुनिया, दुनिया क्या है? ये दुनिया अभी मैंने जो दो तीन आयतें पेश की, ये दुनिया बिल्कुल खेल तमाशे की चीज़ है। रब्बुल आलमीन ने सूरह हदीद के अंदर फरमाया ये जान लो ये दुनिया, जान लो ये दुनिया खेल तमाशे की चीज़ है, फख्र करने की जगह है, लोग एक दूसरे पर फख्र करते थे माल के एतबार से। लंबी चौड़ी आयतें हैं, रब्बुल आलमीन ने उसके अंदर फरमाया ये दुनिया महज खेल की चीज़ है। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया की क्या हैसियत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की निगाह में दुनिया की क्या कदर मंजिलत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने फरमान के जरिए सहाबा इकराम के सामने रखा, फरमाया लौ कानत दुनिया तअदिलु इंदल्लाह जनाह बौदतिन मा सक काफिर मिनहा शुरबत मा, ए उम्मते मुहम्मदिया के लोगो, ए ईमान वाले बंदो सुन लो, लौ कानत दुनिया तअदिलु इंदल्लाह जनाह बौदतिन, अगर रब्बुल आलमीन की निगाह में इस दुनिया की हैसियत मच्छर के पर के बराबर भी होती, दुनिया की क्या कदर मंजिलत हम लोगों की निगाह में है और रब्बुल आलमीन की निगाह में दुनिया की क्या हैसियत है। देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, आप फरमा रहे हैं लौ कानत दुनिया तअदिलु इन्नल्लाह जनाह बऊदतिन मा सक काफिर मिनहा शुरबत मा शुरबतन माइन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर इस दुनिया की हैसियत रब्बुल आलमीन की निगाह में मच्छर के पर के बराबर भी होती, रब्बुल आलमीन किसी काफिर को एक घूंट पानी नहीं देता, किसी काफिर को एक घूंट पानी नहीं देता। क्या मतलब है?
رب العالمین نے دنیا کے اندر کافر فاجر فاسق مومن سب کو رکھا ہے کیونکہ اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں رب العالمین کی نگاہ میں رب العالمین کی نگاہ میں صرف ایمان والے بندے کی حیثیت ہے صرف ایمان کی زندگی جینے والے نیک عملوں کی حیثیت رب العالمین کی نگاہ میں ہے حضرت مستورد بن شداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک مرتبہ جا رہا تھا راستے میں ہمیں ایک مردہ بکری ملی راستے میں ہمیں ایک مردہ بکری ملی اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تمہاری کیا خیال ہے اس بکری کے تعلق سے کیا وقت ہے کیا قیمت لگاؤ گے کئی طرح کی روایات ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مردہ بکری کی قیمت لگائی کہا کوئی ہے اسے جو ایک درہم کے اندر خرید لے کہا اللہ کے نبی اس کو کون خریدے گا یہ تو مردہ بکری ہے اور عیب دار ہے پلس چھوٹی نسل والی بکری ہے اس کو کون خریدے گا اور اس میں مزید یہ کہ مردہ ہے اللہ کے نبی کون اس کو خریدے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا او میرے صحابہ او سنو رب العالمین کی نگاہ میں دنیا کی اس سے بھی زیادہ کم حیثیت ہے رب العالمین کی نگاہ میں جتنا تم اس بکری کو حقیر سمجھ رہے ہو اس سے بھی زیادہ اللہ رب العالمین کی نگاہ میں دنیا کی کم حیثیت ہے دنیا میں پڑھنے والا اگر دنیا میں کوئی آدمی مشغول ہو جائے دنیا حاصل کرنے کے پیچھے لگ جائے دنیا کمانے کے پیچھے لگ جائے تو انجام بہت بھیانک ہے دنیا کے پیچھے نہیں پڑھنا چاہیے دنیا کمانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یوشک الامم ان تدع علیکم کما تدع الاکلۃ الی قصعتها ایک زمانہ ایسا آئے گا ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ تمہاری حیثیت بالکل گرد و غبار سے بھی نہیں رہے گی ایسے لوگ تم پر ٹوٹ پڑیں گے ایسے تم پر لوگ ٹوٹ پڑیں گے جیسے کہ بھوکا شیر اپنے شکاری کے اوپر ٹوٹ پڑتا ہے جیسے کہ عام آدمی دسترخوان پر بھوک کی شدت کو برداشت نہ کرتے ہوئے ٹوٹ پڑتا ہے ایسے ہی اے امت محمدیہ کے لوگوں تمہارے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے کب جب دنیا کی محبت تمہارے اندر آ جائے گی حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا اللہ کے نبی کیا اس وقت ہماری تعداد کم رہے گی کیا ہماری تعداد بہت کم رہے گی ہم قلیل میں رہیں گے کثیر میں نہیں رہیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں نہیں میرے صحابی ایسی بات نہیں ہے اس وقت تم بہت زیادہ تعداد میں رہو گے لیکن تمہارے دلوں کے اندر وہن آ گیا ہوگا صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول وہن کس کو کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت دنیا کو پسند کرنے لگو گے دنیا کو پسند کرنا اور آخرت کو بھول جانا آخرت کو ناپسند کرنا موت کو ناپسند کرنا یہی ہے وہن اس دنیا کے پیچھے پڑنا انجام بھی بہت برا ہے دنیا کے اندر کبھی منہمک نہیں رہنا چاہیے بلکہ دنیا کے اندر ایک مسافر بن کے جینا چاہیے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث سے فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل دنیا کے اندر ایک مسافر کی طرح جیو دنیا کے اندر ایک اجنبی آدمی کی طرح جیو جس طریقے سے ایک اجنبی آدمی کسی دوسرے جگہ پہ جاتا ہے سارے لوگ اسے انجان ہوتے ہیں کوئی نہیں جانتا ہے کسی سے وہ بات کرتا ہے تو پہلے سوچتا ہے انداز گفتگو کو من کے اندر لاتا ہے پھر کلام کرتا ہے تو تم بھی دنیا کے اندر بالکل اجنبی بن کے رہایا کرو جس طریقے سے کہیں جان جاتے ہو کوئی جاننے والا نہیں اسی طریقے سے دنیا کے اندر ایسا جیو کہ اس دنیا سے ہمارا کوئی رشتہ نہیں اس دنیا سے ہمارا کوئی تعلق نہیں دنیا کے اندر اس لیے بھیجے گئے ہو یہ دنیا دار العمل ہے یہاں نیکی کرنے کے لیے بھیجے گئے ہو اور جب یہاں نیکی کرو گے تو رب العالمین اوپر کے اندر پھل دے گا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر کہا کرتے تھے اذا امسیت فلا تنتظر الصباح جب تم شام کر لیا کرو جب تم شام کر لیا کرو تو صبح کے انتظار مت کرنا اور جب تم صبح کر لو تو شام کے انتظار مت کرنا دنیا اس دنیا کے اندر اپنے آپ کو ایسا تصور کرنا کہ بس ہم ایک مسافر ہیں دنیا میں ہمیں زیادہ دیر تک نہیں رہنا ہے دنیا میں ہم صرف اس لیے بھیجے گئے ہیں تاکہ نیک اعمال کریں دنیا کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اللہ کے نبی نے تو دنیا کو ملعون کہا ہے اور دنیا کے اندر جتنی چیزیں اس کو بھی ملعون کہا ہے ان الدنیا ملعونۃ ملعون ما فیہا خبردار دنیا کے پیچھے نہیں پڑنا دنیا ملعون ہے اور اس کے اندر جو چیزیں ہیں وہ بھی ملعون ہے الا ذکر اللہ لیکن صرف رب العالمین کی یاد ایک ایسی چیز ہے رب العالمین کو اگر کوئی آدمی یاد رکھتا ہے رب العالمین کو یاد کرے صرف عالم اور
ذکر اللہ جو اللہ رب العالمین کے ذکر کے اندر مشغول رہتے ہیں وہی صرف رب العالمین کی نگاہ میں اسی کی کوئی حیثیت ہے، باقی اس دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ دنیا کے اندر ہمیں اس اعتبار سے جینا چاہیے کہ ہم بالکل قیدی ہوں۔ دنیا کمانا یہ اصل کامیابی نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، دنیا مومنین کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے۔ دنیا مومنین کے لیے قید خانہ ہے، قید خانے کو آپ دیکھتے ہوں گے، جیل وغیرہ کو تصور کے اندر لائیں، کوئی آدمی جب جیل کے اندر جاتا ہے، کوئی جب جیل کے اندر جاتا ہے تو اپنے مرضی سے وہ پیشاب کرنے بھی نہیں جا پاتا ہے، اپنے مرضی سے وہ کھانا بھی نہیں کھا پاتا ہے، اپنے مرضی سے وہ سونا چاہے سو بھی نہیں سکتا ہے۔ الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، دنیا مومنین کے لیے قید خانہ ہے اور کافروں کے لیے جنت ہے۔ جس طریقے سے مسلمانوں کو، ایمان والے بندے کو جنت کے اندر رب العالمین اختیار دے دے گا، جو چاہے من میں کھاؤ، جو کرنا ہے کرو، جو کچھ دنیا کے اندر تم نے دکھ سہا ہے ان ساری چیزوں کو بھلا کر آج موج مستی کرو، عیش و عشرت کے اندر جیو۔ اسی طریقے سے اس دنیا کے اندر مومن کو جس طریقے سے کافر کل قیامت کے دن جہنم میں جلیں گے، پریشان رہیں گے، ویسے ہی مسلمانوں کو اس دنیا کے اندر بالکل اجنبیت کی حالت میں زندگی گزارنی چاہیے، صرف رب العالمین نے جو کہا ہے اس کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے۔ جس طریقے سے ایک جیلر کو، ایک قیدی کو جب کہیں جانا ہوتا ہے تو ایک قیدی کو کہیں جانا ہوتا ہے تو وہاں کا جو پولیس ہوتا ہے اسے کہتا ہے ہمیں کہیں جانا ہے، ہمیں کوئی چیز پوری کرنی ہے، وہ ساتھ میں اس کو لے کر جاتا ہے، حاجات پوری کر کے آتا ہے۔ ٹھیک ہمیں بھی اسی طریقے سے قرآن کو سامنے رکھتے ہوئے قرآن کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے۔ قرآن جو کمانے کو کہہ رہا ہے، قرآن جو کھانے کو کہہ رہا ہے، قرآن جس طریقے سے رہنے کو کہہ رہا ہے، ساری چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے زندگی گزارنی چاہیے اور اس دنیا کو دارالعمل تصور کرتے ہوئے یہاں نیک اعمال کرنا چاہیے، کیونکہ ہر چیز کا حساب و کتاب دینا ہے۔ رب العالمین کا فرمان، فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز من حیات الدنیا الا متاع الغرور، جو آدمی جہنم سے ہٹا لیا جائے، آگ سے روک لیا جائے، وہی آدمی کامیاب ہے۔ ہم اس دنیا کے اندر اعمال کرنے کے لیے بھیجے گئے ہیں، کچھ سوالوں کے جواب کی تیاری کے لیے بھیجے گئے ہیں۔ دنیا چل رہی ہوگی کہ ایک دفعہ سور پھونک دیا جائے گا اور سارے لوگ مر جائیں گے، صرف رب العالمین کی ذات باقی رہے گی، اس کے بعد پھر سور پھونکا جائے گا، سارے لوگ میدان محشر میں جمع ہوں گے، حساب و کتاب کا معاملہ آئے گا۔ اب وہاں دنیا کی کیا حیثیت ہے، اس حدیث کو سامنے رکھیں اور اپنے اعمال کا جائزہ لیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، سارے لوگ پریشان ہوں گے، اضطراب کی حالت میں ہوں گے، سارے لوگ پریشان ہوں گے، اضطراب کی حالت میں ہوں گے، لیکن کسی آدمی کا پاؤں اس وقت تک آرام و آسائش کی طرح نہیں بڑھ سکتے جب تک کہ وہ پانچ سوالوں کے جواب نہ دے، جب تک کہ وہ پانچ سوالوں کے جواب نہ دے لیں کوئی آدمی کامیاب نہیں ہو سکتا ہے، کوئی آدمی سکون نہیں پا سکتا ہے۔ پانچ سوال کیا ہے؟ انہی پانچ سوالوں کو دنیا کے اندر مد نظر رکھنا چاہیے۔ نمبر ایک، ان عمرہ فیما افنا، زندگی کہاں گزاری، کیسی زندگی گزاری، آیا سیرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق زندگی گزاری، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیزیں کرنے کو کہا وہ کیا، جن چیزوں سے رکنے کو کہا اس سے رکا، کس طریقے سے زندگی گزاری، رب العالمین کی عبادت کرتے ہوئے، لوگوں کے ساتھ بھلائی کے ساتھ پیش آتے ہوئے، مسکینوں غریبوں کو دیکھتے ہوئے، نماز پڑھتے ہوئے، عبادتیں کرتے ہوئے، یا کھیلتے کودتے ہوئے، عمر کیسے گزاری، ان عمرہ فیما افنا، عمر کیسے گزار دی۔ اگلا سوال ہوگا، وان شبابہ فیما ابلا، جوانی کہاں کھپائی۔ رب العالمین اتنا رحیم و کریم، ایک سوال کے اندر کافی تھا، ان عمرہ فیما افنا، زندگی کہاں گزاری، اس میں جوانی، بچپنا، بڑھاپاپن، ہر چیز آ جا رہا ہے، لیکن الگ سے ایک ہی سوال کے اندر اور ایک سوال ڈال دیا گیا، وان شبابہ فیما ابلا، جوانی کہاں گزاری۔ جوانی کو اس لیے رب العالمین نے پوچھا اور پوچھے گا کل قیامت کے دن جوانی کو، کہ رب العالمین نے ہم لوگوں کو پیدا فرمایا اور رب العالمین کے مخلوق ہیں ہم لوگ، رب العالمین نے ہم لوگوں کو پیدا فرمایا، لیکن جب ہم کوئی تجارت کرتے ہیں، کوئی کام کرتے ہیں، اس میں اگر ہمیں کاریگر کی ضرورت ہوتی ہے، مزدور کی ضرورت ہوتی ہے، تو ہم وہاں ایج کی شرط لگاتے ہیں کہ اتنے سال سے لے کر اتنے سال کا آدمی چاہیے،
कभी आप नहीं देखेंगे कि कंपनियों के अंदर बच्चे को मांगा जाता हो या बूढ़ों को मांगा जाता हो, सिर्फ जवान को मांगते हैं। सरकारी सर्विस के अंदर किसी को नौकरी मिलती है तो वहां भी जवान ही को मांगा जाता है, बूढ़ों को नहीं मांगा जाता है, बच्चों को नहीं मांगा जाता है। वन शबाब ही फीमा अबला, जवानी कहाँ गुजारे, उस रब्बुल आलमीन ने हमें अकल दिया और हम जवानों को पसंद करते हैं, तो वो रब्बुल आलमीन क्या जवानों को पसंद नहीं करेगा? क्या वो रब्बुल आलमीन जवानों को पसंद नहीं करेगा? जवानों की इतनी ज्यादा अहमियत है, इतनी ज्यादा अहमियत है, जवानी की इबादत की इतनी ज्यादा अहमियत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, कल कयामत के दिन जब मैदान महशर में सारे लोग खड़े होंगे, कोई पांव तक, कोई टखनों तक, कोई घुटनों तक, कोई कमर तक, कोई सीनों तक, हर कोई अपने अपने अमाल के एतबार से पसीने के अंदर गर्क होगा, डूबा हुआ होगा। ऐसे आलम में कुछ ऐसे लोग होंगे जो रब्बुल आलमीन के अर्श तले होंगे, कुछ ऐसे अफराद होंगे जो रब्बुल आलमीन के अर्श तले आराम फरमा रहे होंगे। वो कौन लोग होंगे? उनमें से एक आदमी होगा वह शाबुन नशाफी इबादतिल्लाह, जिसने अपनी जवानी की उम्र को रब्बुल आलमीन की इबादत के अंदर खपाया होगा, जिसने अपने जवानी में रब्बुल आलमीन को याद किया हुआ होगा। क्योंकि जवानी के अंदर जितनी ताकत होती है, दिगर उम्र के अंदर, उम्र के किसी हिस्से में इतनी ताकत नहीं होती है। इबादत सही तरीके से जवानी में अदा होते हैं। कोई आदमी तिजारत करता है तो जवानी में सही तरीके से कर पाता है। हर काम, पढ़ाई का मामला हो, बचपने में वो जहन नहीं, लेकिन जवानी के अंदर वो सारा चीज हम कर लेते हैं। इसलिए रब्बुल आलमीन ने भी जवानी को कहा है, वन शबाब ही फीमा अबला, कि जवानी को कहाँ खपाया। अगला सवाल होगा, वमिन अयन तसब, माल कहाँ से कमाया? जिंदगी गुजारने के लिए माल की जरूरत होती है, जिंदगी को आगे चलाने के लिए माल और दौलत की जरूरत पड़ती है। माल कहाँ से कमाया, किस तरीके से कमाया, कहाँ से कमाया, आया हलाल तरीके से कमाया या हराम तरीके से कमाया, आया लोगों को धोखा देते हुए कमाया, लोगों के साथ गलत काम करते हुए कमाया, या लोगों के माल को चोरी कर करके अपने माल को बढ़ाया, डाका डाल के माल को बढ़ाया, या लोगों के जायदाद को मार करके, हड़प करके, नाहम तरीके से कमाया। माल कहाँ से कमाया, कैसे कमाया, कहाँ से कमाया? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरत को सामने रखते हुए कमाया, सहाबाए कराम के सुन्नतों को सामने रखते हुए कमाया, या किस तरीके से कमाया? जैसा मन ने कहा उस तरीके से कमाया। अगर माल सही तरीके से कमा लिया, वमाज अनफकहु, खर्च कहाँ किया? चौथा सवाल होगा, खर्च कहाँ किया? क्या ऐसे ही मौज मस्ती में माल खर्च कर दी, ऐशो इशरत में माल खर्च कर दी, जो मन चाहा वो करते हुए माल खर्च कर दिए, बिल्डिंगें बनाते हुए माल खर्च कर दिए, लोगों को तड़पते देखते हुए माल खर्च किया, लोगों के साथ अच्छाई के साथ पेश आए, माल कहाँ खर्च किया, किन किन जगहों पे खर्च किया? क्या इस्लाम की तरवीज और इशात के अंदर माल खर्च किया? गरीबों को देखते हुए माल को खर्च किया, मिस्कीनों को देखते हुए माल को खर्च किया, उन लोगों की मदद की जो आदमी परेशान मजबूर है, माल कहाँ खर्च किया, किस तरीके से माल खर्च किया? आज देखें लोगों के नजरियात को देखें, लोग गरीबों को देखते नहीं हैं, लोग गरीबों की तरफ जाने की कोशिश नहीं करते हैं, गरीबों को धुतकार के फेंक देते हैं, और माल कहाँ खर्च करते हैं? नफ्स जहाँ चाहे, नफ्स को जैसा लगे उस तरीके से माल खर्च करते हैं। पूरे बलद को उठाइए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस माल के ताल्लुक से कि आदमी जो बड़ी बड़ी बिल्डिंगियां बना लेते हैं, बड़े बड़े इमारत कायम कर लेते हैं, और अपने आप को दुनिया के सामने फख्र के अंदाज में पेश करते हैं, मोहल्ले में फख्र के अंदाज में पेश करते हैं, हमारा इतना बड़ा बिल्डिंग है, इतने बड़े बड़े तिजारत हैं, इतने जायदाद हैं, रब्बुल आलमीन ने फरमाया, क्या वो ये ख्याल करते हैं कि उन्हें कोई देखने वाला नहीं है? रब्बुल आलमीन ने कहा, माल को खर्च करना उन जगहों पे चाहिए था जहां मैंने खर्च किया, करने को कहा। अगर आदमी वहां माल खर्च करता, गरीबों को देखता, मिस्कीनों को देखता, हलाल जगहों पे माल खर्च करता, क्या होता? वो बहुत दुश्वार घाटी से निकल जाता। और बहुत दुश्वार घाटी क्या है? जहन्नम है। जो जहन्नम में चला गया, सबसे बड़ा नाकाम इंसान है, सबसे बड़ा खसारा पाने वाला इंसान है। अलगरस कहने का मतलब यह है कि इस दुनिया की कोई हैसियत नहीं है, इस दुनिया की कोई हैसियत नहीं है, इस दुनिया के रब्बुल आलमीन की निगाह में कोई हैसियत नहीं है। अब आइए देखते हैं असल कामयाबी क्या है। अब तक सारी दलील देख लिया कि असल कामयाबी जहन्नम से अपने आप को हटाकर जन्नत के अंदर दाखिल करवा लेना, ये दुनिया में माल जमा कर लेना, ये दुनिया के अंदर प्रॉपर्टियां जमा कर लेना, ये दुनिया के अंदर पैसे वगैरह हो जाएं, नाम बड़ा हो जाए, इश्तिहारात में नाम आने लगे, बड़े मालदार लोगों में गिनती आए, ये कामयाबी की निशानी नहीं है। कामयाबी की निशानी ये है कि कल कयामत के दिन
उन आजाबों से बच जाएं और उस जगह चले जाएं जिसको बहुत ही अच्छा और हमेशगी की जिंदगी को रब्बुल आलमीन ने करार दिया है। और वो हमेशगी की जगह क्या है और वो खतरनाक जगह क्या है, आप लोगों ने हमेशा बारहा सुना होगा। अगर वहाँ की कामयाबी चाहते हैं तो वहाँ की कामयाबी यह है कि रब्बुल आलमीन ने जो इम्तिहानात हमसे जो सवालात करेंगे उस सवालात के जवाब की तैयारी करें। मेरे भाइयों, कितना रब्बुल आलमीन रहीम व करीम है, तसव्वुर मलाएं इस दुनिया के अंदर हमारे भाई पढ़ते हैं, हमारे बच्चे पढ़ते हैं, हमारे दोस्त अहबाब पढ़ते हो या कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी पढ़ता हो, उन सारे लोगों के ताल्लुक से एक दिमाग में नज़रिया ला के देखें कि जब वो बंदा किसी स्कूल के अंदर पढ़ता है, साल भर का ही सिर्फ इम्तिहान लिया जाता है, सिर्फ साल भर का इम्तिहान लिया जाता है। हकीकी कामयाबी चाहिए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को देखिए, सिर्फ साल भर का इम्तिहान लेते हैं और साल भर में रोज़ मास्टर पढ़ाता है और मज़ीद जब इम्तिहान का टाइम आता है ट्यूशन बढ़ा दिए जाते हैं, साल भर उसके दो दो तीन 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 टीचरों से हम उसके माने मफाहिम को समझते हैं और पता नहीं होता है कि कहाँ से सवाल आ जाए, पूरी किताब में से किस जगह से पूछ लिया जाए, हमें मालूम नहीं रहता है, लेकिन फिर भी हम कोशिश करते हैं। और अगर फेल हो गए, इतनी कोशिशें करने के बाद फेल हो जाते हैं तो इस दुनिया के अंदर चांस भी दिया जाता है। उस दुनिया के अंदर अगर पैसे वाले होते हैं, साल बर्बाद नहीं करना चाहते हैं, पैसा देकर क्लास आगे कर दिया जाता है। और अगर पैसे वाले नहीं होते हैं, बहुत सारे तरीके इख्तियार करते हैं, कुछ नहीं हो पाता है, रीटेस्ट देते हैं, फिर नहीं हो पाता है, लेकिन उसी साल के अंदर फिर रहकर अगले साल फिर मेहनत से कोशिश करता है और आगे बढ़ता है, यहाँ चांस मिलता है। लेकिन रब्बुल आलमीन कितना रहीम और करीम, पांच सवाल पहले ही से आउट कर दिया है, उन पांच सवालों की जवाब की तैयारी करना है और हमें लिखना नहीं है, रटना नहीं है, पढ़ना नहीं है, सिर्फ करना क्या है, आमाल के अंदर लाना है। कुरान को लाइए सामने और कुरान के मुताबिक जिंदगी गुजारिए, अपने आप को जवाब तैयार होते रहेंगे। अगर अब भी हम कामयाब नहीं हुए, अगर अब भी हमने कामयाबी हासिल नहीं की, तो हमसे बड़ा खसारा उठाने वाला इंसान कौन होगा जिसके सामने सवाल भी आउट हैं, जवाब भी आउट हैं, लिखना नहीं है, सिर्फ अमल करते हैं तो जवाब की तैयारी हो जाती है। रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन हमें जवाब की तैयारी की तौफीक इनायत फरमाए। बैरकीफ, कामयाबी की तमहीर हो गई, लेकिन और इस दुनिया की कामयाबी सामने आ गई कि यहाँ अगर कामयाब नहीं होता है तो चांस मिलता है, लेकिन क्या कल कयामत के दिन फेल हो गए, इन पांच सवालों के जवाब में नहीं दे पाए, चार ही सवाल रखे हैं, पांचवा सवाल एक बाकी है वो लास्ट में रखेंगे, चार सवाल अभी बनाए हैं बताए हैं, पांचवा आखिर में बताएंगे, अगर वहां पे आदमी फेल हो जाता है तो फिर क्या होगा, क्या चांस मिलेगा, क्या दुनिया के अंदर आने का हमें रब्बुल आलमीन मौका देगा। सूरह सजदा उठाइए, रब्बुल आलमीन फरमाता है रब्बना अबसरना वो समिअना फरजअना नअमल सालिहा। रब्बुल आलमीन से लोग गुजारिश करेंगे, फरियाद करेंगे, रब्बुल आलमीन सब कुछ दिया था, हमारे पास सब कुछ है, आँख कान नाक, रब्बुल आलमीन एक बार फिर मोहलत दे दे, दुनिया के अंदर भेज दे रब्बुल आलमीन, अब की अच्छे से अमल करेंगे, रब्बुल आलमीन जैसा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है वैसे ही अमल करेंगे, रब्बुल आलमीन खुश आपको करेंगे, रब्बुल आलमीन क्या चांस देगा, कल कयामत के दिन रब्बुल आलमीन चांस नहीं देगा। वलन युअख्खिरुल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा, जब वक्त अजल आ जाएगा फिर दोबारा चांस नहीं मिलेगा कि आप आकर दुनिया के अंदर अच्छाइयां करें, इसलिए दुनिया के अंदर रहते हुए इस जगह को दारुल अमल समझते हुए यहाँ पर अपने आप को बिल्कुल मशगूल ना कर लें, क्योंकि इस दुनिया की कोई हैसियत ही नहीं है, इस दुनिया में ये दुनिया महज धोखे की चीज है, यहाँ पर ना पढ़ते हुए उस जगह की तैयारी करें और उस इम्तिहान की तैयारी करें, जब उस इम्तिहान में पास हो जाएंगे तो क्या मामला होगा देखते हैं आगे। इस दुनिया में अगर हमारा बच्चा हमारा भाई कोई किसी स्कूल के अंदर पढ़ता है और अगर पास हो जाता है तो क्या रिजल्ट मिलता है, एक छोटा सा रिजल्ट मिलता है, उसमें नंबरात होते हैं, परसेंटेज वगैरह बांटे होते हैं और कुछ नहीं होता, और फिर उस रिजल्ट को लाकर घर के अंदर रख देते हैं, उससे आगे हम कुछ नहीं कर पाते। और अगर कोई जिला सतह पर स्टेट सतह पर कोई अगर कामयाबी हासिल करता है तो अखबारात में नाम आ जाते हैं, लेकिन फेल हो जाता है तो घर घर की बदनामी होती है, वहाँ अगर फेल हो गए तो पूरी इंसानियत के सामने जब से लेकर आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर आखिरी दिन तक के तमाम इंसानों के सामने बदनामी है। क्या ये बदनामी बड़ी है जो यहाँ फेल होते, या वो बदनामी बड़ी है, वो बदनामी बड़ी है
लेकिन वहाँ रिजल्ट भी मिलने का अच्छा तरीका है। रब्बुल आलमीन नामा अमाल को रखेगा, तराजू को रखेगा, नामा अमाल का हिसाब व किताब लिया जाएगा, और हिसाब व किताब के दौरान में रब्बुल आलमीन वहाँ रिजल्ट भी बड़े अच्छे अंदाज में देगा। वहाँ रिजल्ट दुनिया के अंदर जो रिजल्ट मिलते हैं, किसी भी हाथ में, बाएं हाथ में लो, दाहिने हाथ में लो, अब्बा अम्मा कोई भी रिजल्ट जाके ला सकता है, लेकिन कल कयामत के दिन हर आदमी को अपना रिजल्ट अपने तौर पर लेना है। रब्बुल आलमीन फरमाता है जो आदमी कामयाब होगा, जो आदमी मेरे नबी के मुताबिक जिंदगी गुजारा हुआ होगा, ऐसे आदमी को दाहिने हाथ के ऊपर नामा आमाल दिया जाएगा। दाहिने हाथ में नामा आमाल होगा और नामा आमाल लेकर वो यही चुप नहीं रहेगा, अपने कौम कबीले के लोगों पर जाएगा और कहेगा हाउ मुखरऊ किताबिया इन्नी ज़नंतु अन्नी मुलाकिन हिसाबिया, लोगों मेरा नामा आमाल पढ़ लो, मुझे यकीन था कि मैं रब्बुल आलमीन से मुलाकात करूंगा, रब्बुल आलमीन से हिसाब किताब मेरे अच्छे के साथ होगा। लेकिन कल कयामत के दिन जो नाकाम इंसान होंगे, नाकामी की दलील रब्बुल आलमीन ने कितनी बेहतरीन अंदाज रखा है, जो आदमी नाकाम होगा उसको नामा या माल दाहिने हाथ में रिजल्ट नहीं दिया जाएगा, बाएं हाथ में रिजल्ट दिया जाएगा, और रिजल्ट मिलते ही वो आदमी कहेगा एकाश या लैतहा कानत अल-क़ादिया, एकाश के सारा मामला हो चुका होता, सारा कुछ हो चुका होता, नामा या माल के इस दौर पे आया ही नहीं होता मेरे भाइयों, क्योंकि असल कामयाबी वही है और असल नाकामी वही है। और अगर वहाँ कामयाब हो गए तो कामयाब के कितने फवायद व समरात हैं, उस जानिब सिर्फ एक आयत को रख के चलता हूँ, इन्नल मुत्तकीना फी ज़िलालिन व उयून व फवाकिहा मिम्मा यश्तहून। कामयाबी देखिए कि अगर कोई आदमी वहाँ कामयाब हो गया, रब्बुल आलमीन ऐसी जन्नतों के अंदर रखेगा जहाँ चश्मे बह रहे होंगे, नहर बह रहे होंगे, रब्बुल आलमीन कहेगा कुलु वश्रबू हनीयन, खाओ मन भर के खाओ, जो खाना चाहते हो सब कुछ खाओ, जो जी में आए खाओ, जो पीने का मन करे पियो। दुनिया के अंदर जो शराब पीते हैं आदमी पीना नहीं चाहिए, जो पीते हैं उनके चेहरों से बदबू आती है, उनके मुंह से बदबू आती है, लेकिन कल कयामत के दिन जो शराब मिलेगा, कल कयामत के दिन जो पीने के लिए चीज़ें मिलेंगी, जो हूरें मिलेंगी, रब्बुल आलमीन जो हूरें अता करेगा आदमी को, हर आदमी दोबारा से जब अपनी बीवी के पास जाएंगे तो हर बीवियाँ उन्हें ये कहेगी कि दोबारा पी कर आए, वो कामयाबी है। लेकिन अगर वहाँ के नाकाम हो गए, अगर वहाँ नाकाम हो गए तो वहाँ क्या कुछ होगा, वहाँ अगर नाकाम हो गए और जहन्नम में अगर चले गए, नाकाम हुए तो जहन्नम में जाएंगे, नाकाम हुए तो जहन्नम में जाएंगे। हकीकी कामयाबी यही है कि एक आदमी अपने आप को जहन्नम से बचा ले। लेकिन अगर वहाँ नाकाम हो गए और वहाँ नाकाम होते ही ठिकाना जहन्नम है, कोई चूँ चिरा नहीं, कोई सिफारिशी नहीं, कोई आपके साथ अच्छाई का मामला नहीं करेगा, यहाँ तक के आपके वालिदैन भी उस दिन साथ नहीं देंगे, आपके बच्चे जिनके लिए मर रहे हैं, जिनके लिए कमा रहे हैं, तो थक हार के आते हैं, लोगों से गालियाँ सुनते हैं, लोगों से मार खाते हैं, लोगों के पूरे पूरे अलकाब को अपने लिए सहते हैं, सुनते हैं, वैसा भी कल कयामत के दिन ये आला औलाद भी साथ नहीं देंगे। जो मैं वाहिबती व बनी, हर कोई छोड़ देगा आपको कल कयामत के दिन, कोई साथ नहीं देगा, जिन बच्चों के पीछे लगे हुए हैं, जिन माल के पीछे लगे हुए हैं, यही माल कल कयामत के दिन अगर सही जगह से नहीं कमाया, सही जगह खर्च नहीं किया, तो वो वाले जान गए आपके गर्दन पे आके लटक जाएंगे और दसेंगे और कहेंगे बड़े शौक से मुझे पाला था, बड़े अच्छे के साथ मुझे रख रहे थे, लो चखो आज मजा। मेरे भाई ये तो होगा, बाल बच्चे छोड़ देंगे, आगे क्या होगा, जब जहन्नम में चले जाएंगे जो आदमी, अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को जहन्नम से बचाए, जो जहन्नम के अंदर चले जाएंगे, भूख व प्यास की शिद्दत होगी, और वहाँ का एक दिन और यहाँ का 50,000 दिन बराबर है, वो कितनी लगेगी, शिद्दतें कितनी बढ़ेंगी प्यास की, सब कुछ मांगेंगे, सब कुछ पानी वगैरह मांगे, रब्बुल आलमीन कुछ भी नहीं दे, कुछ देगा ही नहीं, बहुत ज्यादा जब तप जाएंगे, फरिश्ते के सामने जब गिरिया बजारी करेंगे, भाई मारना है तो एक ही दफा मार दे, क्यों परेशान कर रहे हो, फरिश्ते रब्बुल आलमीन के सामने जाएंगे, रब्बुल आलमीन ये मरना चाहता है, रब्बुल आलमीन कहेगा नहीं नहीं, दुनिया में इसने बड़ी सरकशी की, दुनिया के अंदर इसने बड़े मजे जिंदगी गुजारे हैं, थोड़ा चखने दो अभी नहीं, और जब मजीन वो इफ्तार करेगा, रब्बुल आलमीन उसके मौत को बछड़े की शक्ल में लाकर ज़बह कर देगा, ताकि यकीन हो जाए मरना नहीं है, इस दुनिया के पीछे लगकर अपने आप को हलाक ना करे,
आखिरत की ज़िंदगी को बर्बाद ना करें। इस दुनिया की कोई हैसियत नहीं है, कामयाबी वही है। अब जब खाना मिलेगा, मौत मर गई, मौत को मार दिया गया, अब तो खाना दे दो रब्बुल आलमीन जीने के लिए। अब तो आगे की पटरियां बढ़ाने के लिए रब्बुल आलमीन खाना दो। रब्बुल आलमीन फरिश्ते से कहेगा, इसे खाना भी दे दो, इसे पानी भी दे दो, मैं इतना भी जालिम नहीं, इसे सब कुछ दो। लेकिन इन शजरत ज़क्कूम तामुल अफीम कल मुहनी यगरी फिल बुतून, ऐसा खाना दिया जाएगा, ऐसा खाना दिया जाएगा जो गले के अंदर फंस जाएगा, नीचे ही नहीं उतरेगा। और जब नीचे नहीं उतरेगा, रब्बुल आलमीन से पानी मांगेंगे, और जब पानी दिया जाएगा, कल मुहनी यगरी फिल बुतून, ऐसा पानी दिया जाएगा जब उसको पियेंगे तो अतड़ियां बाहर निकल आएंगी। मेरे भाइयों, दुनिया के अंदर ये दोस्त जिनके पीछे लगकर इस दुनिया में लग रहे हो, ये अहबाब जो जिनके पीछे लगकर रब्बुल आलमीन की नाफरमानी कर रहे हो, इन दोस्तों को जो जन्नत चले जाएंगे उनको देखेंगे और उससे कहेंगे, बड़ा गर्म पानी मिला है, तुम हमें पानी दे दो जो रब्बुल आलमीन ने दिया है। वो कहेंगे, नहीं नहीं, यहाँ कुछ मिलने वाला नहीं, हम तो रब्बुल आलमीन के ताबे होकर ज़िंदगी गुजारेंगे, रब्बुल आलमीन जो कहेगा वो हम करेंगे। रब्बुल आलमीन ने जिन चीज़ों से हमें रुकने को कहा है, दुनिया में भी रुके थे और यहाँ भी रुकेंगे। रब्बुल आलमीन कल क़यामत के दिन, मेरे भाइयों, कहने का मतलब ये है कि वहाँ किसी तरीके से कोई सुकून नहीं मिलेगा। दुनिया में फेल हो जाते हैं, एक आदमी दुनिया के अंदर फेल हो जाता है, एक साल, दो साल, तीन साल तक बदनामी होती है अगर हाई डिग्री पर फेल हुआ हो। अगर बड़े डिग्री पर फेल हुआ हो तो एक साल, दो साल, तीन साल बदनामी रहती है। और अगर नीचे क्लास तक, अगर कोई इंटर तक पढ़ा हुआ हो, वहाँ फेल होता है तो अगले साल भूल जाते हैं लोग के कोई बदनामी भी हुई थी। लेकिन वहाँ ऐसी बात नहीं है, वहाँ हमेशा हमेशा रहना है। चाहे जन्नत में जाने वाले हमेशा हमेशा रहेंगे, जहन्नम में जाने वाले हमेशा हमेशा रहेंगे। और इतना इतना खतरनाक माहौल होगा, हमें जहन्नम के मनाजिर के ऊपर जब मैंने वो नकाद बयान किए थे कि कैसे कैसे आजाबों से दो चार किया जाएगा, लेकिन कहने का मतलब ये है कि उस दिन को, उस दिन के आने से पहले इस दुनिया से अपने आप को आजाद कर ले, इस दुनिया के पीछे ना लगे, इस दुनिया को भूल जाए, क्योंकि ये दुनिया मोमिनों के लिए नहीं है, ये दुनिया मोमिनों के लिए रहने की जगह नहीं है। यहाँ किसी को करार नहीं है, सबको जाना है, किसी को हमेशा ही नहीं है, सबको जाना है और सबको हिसाब किताब देना है, सबके साथ मामला होगा। रब्बुल आलमीन कल क़यामत के दिन जहन्नम के अंदर किसी तरीके की कोई एहसान नहीं करेगा कि किसी तरीके से मुसलमानों के साथ, ईमान वालों के साथ कोई एहसान हो जाए, जहन्नम वालों के साथ कोई एहसान हो जाए, उसे अच्छाई के साथ रखा जाए, उसे आराम के साथ रखा जाए, ऐसी कोई बात नहीं है। खाने को तस्वूर के अंदर लाएं, जहन्नम के खाना क्या, थोहड़ का दरख्त, थोहड़ के दरख्त को समझना है। औरंगाबाद में माशाल्लाह हमारे इलाके में नहीं है, औरंगाबाद के अंदर बहुत ज़्यादा वो कांटे वाले दरख्त हैं, उस दरख्त को तस्वूर में लाइए, वैसा खाना मिलेगा। अच्छा, दुनिया के खाने में निगाह दौड़ाइए, हम खाते हैं, हमारे घर में हमारी अम्मी, बहन, भाभी, कोई भी जो खाना बनाती है, खाने के अंदर अगर नमक मिर्च ज़्यादा हो जाए, घर को आसमान पे उठा लेते हैं। सिर्फ नमक मिर्च ज़्यादा होने पर यह हालत होती है कि आसमान पर उठा लेते हैं, और वहाँ वहाँ क्या होगा, यहाँ नहीं मिलता है, कहीं जाकर अलग से खाना बना लेते हैं। इन शजरत ज़क्कूम तामुल असीम कल मुहली अगली फिल बुथून, वहाँ खाना मिलेगा ऐसा खाना कि हमारे गलों के अंदर नहीं जाएगा। और यहाँ जो खाना मिलता है, अगर गले में तो आसानी के साथ उतरता है, दुनिया का कोई खाना फंसता ही नहीं है, और अगर फर्ज़े मुहाल फंस जाए तो बड़े बड़े डॉक्टर हैं जो निकाल देते हैं, बड़े बड़े डॉक्टर अगर हड्डियाँ भी फंस जाए तो निकाल देते हैं, लेकिन वहाँ निकालने वाला भी कोई नहीं होगा, मज़ीद वहाँ सजाएँ बढ़ाई दी जाएंगी। ऐसा नहीं कि खाना फंस गया है, चलो कोई बात नहीं, इसके खाना निकाल दिया जाए, पानी दे दिया जाए, जो पानी देंगे वो पानी पिलेंगे पिएंगे, उसके बाद मामला होगा। जब इतना पे कुछ हो जाएगा, अब रब्बुल आलमीन जहन्नम की आग में जब डालेगा तो चमड़ा जलेगा, चमड़ा जलेगा, और जब चमड़ा जलेगा, एक बार जलेगा, दो बार जलेगा, तीन बार जलेगा, हम ये तस्वूर में लाएंगे कि एक ना एक दिन हमें यहाँ से छुटकारा मिल जाएगा। लेकिन छुटकारा नहीं मिलने वाला है मेरे भाइयों, हमेशगी का आजाब है। लेकिन अगर इस दुनिया में गुनफिन दुनिया का अन्न का गरीब उन ओ आबिर सबील कम मुताबिक जिंदगी अगर गुजारते हैं तो क्या अच्छाइयाँ है वो देखिए। और या युहल्लदीना आमनु कु अनफुसकुम व अहलीकुम नारा को मद्देनजर रखते हुए
आज से अहद करें कि हम इस दुनिया के पीछे नहीं पड़ेंगे। ये लहू लहिब की चीज को जिसको रब्बुल आलमीन ने कहा है वमा हाज़िल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, हम इसके पीछे नहीं पड़ेंगे। ईमान वाली जिंदगी गुजारेंगे, तकवा वाली जिंदगी गुजारेंगे, नेकी का काम करेंगे। अगर सब कुछ करते हैं तो क्या होता है? रब्बुल आलमीन फरमाता है ऐसे आदमी जब दुनिया से जाता है तो दुनिया में भी बाकी रखे जाते हैं और आखिरत में भी बाकी रखे जाते हैं। जब दुनिया के अंदर किस तरीके से बाकी रखे जाते हैं, दुनिया के अंदर इनके हसनात को बाकी रख दिया जाता है, उनके अच्छाइयों को बाकी रख दिया जाता है। और फिर ये होता है मजीद ये कि उसके दर्जात बुलंद होते रहते हैं। अगर अल्लाह के नबी के मुताबिक जिंदगी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरत के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं, यहाँ भी फायदा होता है, वहाँ भी फायदा होता है। इसलिए या अय्युहल लदीना आमनू कू अनफुसकुम वा अहलीकुम नारकुम मद्देनजर रखते हुए ये अहद करें कि रब्बुल आलमीन दुनिया के अंदर हम नहीं मुनाफिक होंगे, दुनिया के अंदर मशगूल नहीं होंगे। हम अपने आप को भी जहन्नम से बचाएंगे, अपने घर वालों को भी जहन्नम से बचाएंगे और आज से असल कामयाबी की तैयारी शुरू कर देंगे। नमाज पढ़ेंगे, रोजा रखेंगे, हम अवामिर व नवाही की पासदारी करेंगे, सारी चीजों को लाइफ अमल के अंदर लाएंगे और रब्बुल आलमीन को राजी करने की कोशिश करेंगे। नमाज पढ़िए, रोजा रखिए, दुनिया के पीछे मत पड़िए। अपने बच्चे जब 7 साल के होते हैं वहीं से नमाज की तरबियत दीजिए और जब बच्चे बड़े हो जाते हैं मार कर नमाज पढ़वाइए। आजकल एक रिवाज बन पड़ा है बच्चों को मस्जिदों के अंदर नहीं ले जाते हैं। बचपनों से आदत दिलाए, बचपने से जो बच्चा बचपने से आदि होगा, जो बच्चा बचपने से नमाजी होगा, वो बच्चा का आगे जाकर कभी बेनमाज नहीं बनेगा, वो बच्चा आगे जाकर कभी फाजिर फासिक नहीं बनेगा, बल्कि मोमिनों वाली जिंदगी गुजारेगा, दुनिया को अपने लिए कैद खाना तसव्वुर करेगा अगर ईमान वाली जिंदगी उसको नसीब होगी तो। और अगर ईमान वाली जिंदगी नहीं देंगे तो यहाँ बर्बादी होगी और जब यहाँ वो बच्चा बर्बाद होगा तो जहन्नम में भी आपके दर्जात को मजीद बढ़ा दिया जाएगा। दलील है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, इदा मसल इंसान इन खत अमलहु इल्ला मिन सलास। नेक आदमी जब अपने बच्चे को नेक करके जाता है और मर जाता फिर भी नेकियां जारी रहती। नेक आदमी अपने बच्चे को जब नेक करके जाता है और मर जाता है तो नेकियां भी जारी रहती हैं। और क्या बुरा आदमी बुरा करके जाए और अपने घर वालों को बर्बाद करके चला जाए, क्या उसका उसके मफहूम मुखालिफ में क्या उसको बदला नहीं मिलेगा? उसका सब कुछ मिलेगा मेरे भाइयों। इसलिए अपने आप को भी जहन्नम से बचाएं, अपने अहलो आयान को भी बचाएं और उन तक अपनी बात रखें, क्योंकि अगर आपने सवाब कमा लिया, आपने नेकियां खूब कर ली और बाल बच्चों को नहीं कहा, बाल बच्चों की वसीयत नहीं की, बाल बच्चों को नमाज पढ़ने को नहीं कहा, दुनिया से बेरगबत होने को नहीं कहा, दुनिया के पीछे लगने से बचने को नहीं कहा, तो क्या होगा? ऐसा आदमी उस हदीस के अंदर आते हुए उसकी नेकियां कल कयामत के दिन कम कम कर दी जाएंगी। कुल्लुकुम राई व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रईयतिही, हर आदमी से उसके मातहतों के बारे में पूछा जाएगा और सिर्फ पूछा नहीं जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन और रब्बुल आलमीन के सारे फरामीन को देखिए, सिर्फ पूछ कर रब्बुल आलमीन ने कहीं नहीं कहा छोड़ देंगे, पूछ कर कहीं छोड़ नहीं देंगे। पूछने के बाद सारा कुछ उसे हिसाब व किताब लिया जाएगा और जब हिसाब व किताब पूरा लिया जाएगा और जो बंदा वहाँ नाकामयाब होगा, जिसके बच्चे नाकाम हो रहे हैं, वो सब नाकाम हो रहे हैं, वो बच्चे रब्बुल आलमीन के सामने सिफारिश से बन के कहेंगे, रब्बुल आलमीन ये मेरा बाप है, इसने मुझे कभी कुछ कहा नहीं है, मेरा भाई है, इसने कभी कुछ कहा नहीं, और आज ये जन्नत जा रहा है, मैं जहन्नम में जाऊँ, ये कैसे हो सकता है? रब्बुल आलमीन उसके आमाल को काटते काटते इनके रजिस्टर में भरते भरते ऐसा हो जाएगा, ना ये रहे ना वो रहे, दोनों एक साथ जहन्नम के अंदर चले जाएंगे। इसलिए अपने आप को दुनिया से अलग रखें। दुनिया के अंदर रहना है इसका ये मतलब नहीं है कि दुनिया में कमाना भी नहीं है, दुनिया कमाना भी जायज़ है लेकिन दायरे के अंदर रहकर। दुनिया में रब्बुल आलमीन ने फरमाया अपने हिस्से को मत भूलना, दुनिया में तुम्हारा जो हिस्सा है उतना कमाओ। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो कुरान नाज़िल किया उसमें एक अजीम दुआ है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। उसके अंदर जो मांगा गया दुनिया मांगा गया, लेकिन ये दुनिया की कामयाबी, दुनिया के मालो दौलत, ये दुनिया कमा लेना, ये आरज़ी कामयाबी है। हमेशगी वाली कामयाबी जन्नत कमाना है और जहन्नम से अपने आप को बचाना है। रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को दुनिया में एक मुसाफिर की तरह ज़िंदगी गुजारने की तौफीक इनायत फरमाए और जब तक दुनिया के अंदर रखे ईमान वाली ज़िंदगी में रखे, और जब हमारा खात्मा हो रब्बुल आलमीन तो ईमान वाले के साथ खात्मा हो। आमीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
अस्सलाम वालेकुम, आप भी हमारे इस काम में ताउन करें अपनी ज़कात और सदक़ात के जरिए। डोनेशन डिटेल्स के लिए डोनेट अस पर क्लिक करें। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए हैं तो इसे शेयर करें और सवाब के हकदार बने। रोजाना हमारे वीडियोस को पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए वीडियो में दिए गए आईडी को सर्च करें। जज़ाकअल्लाह।